हाँ जी मनीष भाई, आज क्या लेके आए हो? आज हम गर्मियों की सबसे इम्पोर्टेंट चीज लेके आए हैं। आर्म स्लीव्स का स्टॉक हमारी दुकान में आ चुका है। क्वालिटी वगैरह सारा ओके रहने वाला है। तो रेट बता देते हैं। सबसे पहले बोल दूं, शर्मा जनरल स्टोर होलसेल होशियारपुर में आप सबका दोबारा स्वागत है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना पहले मत भूलना। आप सबके लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो इसका रेट बताना चाहूँगा, 20 रुपये का आपको पड़ेगा पेयर। ठीक है, स्टॉक वगैरह जितना मर्जी लेना हो, जितना मर्जी स्टॉक अनलिमिटेड, जितना मर्जी स्टॉक लो। ठीक है जी, क्वालिटी आपको दिखा दें तो क्वालिटी और बहुत पैकेजिंग ये रहने वाली है। पैकेजिंग में आपको ऐसी पैकेजिंग में मिलेगा। ठीक है जी, 2 पीस की पैकिंग है, मतलब दोनों हाथों का मिलेगा आपको। ठीक है, पेयर में 20 रुपये का मिलेगा। मार्केट में 100 रुपये, 50 रुपये, 60 रुपये, 40 रुपये, अपने हिसाब से जैसे मर्जी बेचो। डबल मार्जिन घर से घट है। लेंथ दिखा जाए, लेंथ इससे भी ऊपर है, उसके और भी चक सकते हैं। ठीक है जी, तो ब्लैक कलर रहने वाला है। इसमें कलर और भी आ जाएंगे। तो फिलहाल के लिए भी ब्लैक कलर है। जिसको भी चाहिए नीचे दिए नंबर पर कॉल कर सकते हो या फिर शॉप पर विजिट कर सकते हो। मिलते हैं ऐसी किसी और वीडियो में। थैंक यू सो मच।